तो हेलो गाइस, जैसे ही आज मैं छत पर आता हूँ, छत पे जाके अपने चिड़ी कबूतर के बच्चे देखता हूँ तो काफ़ी बीमार हो रहे थे। देखता हूँ तो गाइस ये क्या हुआ, हमारे चिड़ी कबूतर के बच्चे मर चुके हैं, देख सकते हैं आप। एक बच्चा है रहा, एक बच्चा है रहा, और हमारे दोनों कबूतर के बच्चे मर चुके हैं, देख सकते हैं आप। ये मर गए हैं दोनों कबूतर के बच्चे, और कबूतर हमारे सही में देख सकते हैं आप। सारे कबूतर से हैं, काफ़ी दिनों से बीमार हो रहे थे, हम इनकी दवाई भी कर रहे थे मगर ये बच नहीं पाएगा, इस देख सकते हैं आप।